आप जिनको खांसी बार बार होती है उनके लिए मुनक्के में से आप थोड़े से बीज निकाल लें और थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा उसमें मिला लें पिपली को मिला करके, थोड़ा मिश्री मिला करके, यदि आप उसको पीस करके छोटी छोटी गोली बना करके रखते हैं चने के जितना, और यदि आप उसको चूसते रहते हैं तो उससे मिल जाएगी आपको खांसी से मुक्ति। इससे बैठा हुआ गला भी ठीक हो जाएगा, खांसी भी ठीक हो जाएगी। यह बहुत ही एक दिव्य और उत्तम औषध है।